दोस्तों डीजे पूजा वापस आ चुकी है अपने कमबैक सॉन्ग के साथ, जिसे कि इस साल ऑस्कर अवार्ड भी मिल सकता है। क्या बात कर रहे हैं? मैं हूँ पापा की परी, तू है माँ का मगरमच्छ। मैं हूँ पापा की परी, तू है माँ का मगरमच्छ। ये पापा की वो परी है जो पापा खुद देकर इसका कोमा में चले जाएंगे। वैसे बहन ने बहुत एफर्टलेस गाना गाया है, इतना एफर्टलेस गाना गाया है कि एफर्ट भी बोला है, थोड़ा तो यूज कर ले तो मुझे। इस गाने में पापा की परी और माँ का मगरमच्छ के अलावा कोई शब्द ही नहीं है। 1.5 मिनट तक यही बोला है। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया।